तो आज हम फैलाएंगे खाद। खाद फैलाने के बाद चलाएंगे ट्रैक्टर। तो ब्लॉक में बने रहेंगे। यहाँ से जेसीबी खाद भरेगी, फिर ले जाएंगे इसको खेत में। तो ब्लॉक में बने रहे ट्रैक्टर के साथ। और ये देखो ऑटोमेटिक चल रहा है ट्रैक्टर, पीछे खाद फैलाएंगे। ये ट्रिक कैसी लगी आपने तो कभी देखी नहीं होगी ऐसी। देखो बताओ कैसी लगी। ऑटोमेटिक खाद हाथ हैंड टू हैंड फैला दिया है इनको। और ऐसे ही ब्लॉग देखने के लिए सब्सक्राइब करते रहें, बेल आइकन क्लिक करते रहें। और ऐसे कांड में देखने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ऐसे कांड में यही मिलता है, कुछ नया करो, मेरे जैसे ट्रैक्टर चलाओ, ये नया है। ऐसे ही है भाई। आगे पीछे कोई नहीं है, अकेला हूँ मैं खेत में। पूरा खेत खाली है, इसमें चला रहा हूँ मैं ट्रैक्टर। खाद वाद को सबको खाली करके आ गए हैं। पीछे पूरा जेसीबी ने भर दिया था खाद, अपने हाथ से कुछ नहीं हुआ, खाद खाली की हूँ मैं तो। पूरा खेत है पीछे देखो। अकेला हूँ मैं आज, कोई नहीं है मेरे साथ। अकेला ट्रैक्टर चला रहा हूँ। ये देखो कांच में दिख रहा होगा आपको ब्लॉग बनाते हुए। ये लो, उधर देखो साइड में भैया महेंद्र और भैया खड़े हैं। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हरा महेंद्र चलाएगा अब ट्रैक्टर मेरे बाद में, ऐसा है। अब रियल पिक्चर से बनाऊं तो चालू कर दियो, चालू जाए। Bagum bro. काय करवा का सामने बाढ़